तो स्वागत है आपका दोस्तों हमारे न्यू वीडियो पे जो होगा पीसी अपग्रेड के बारे में। हाँ, आपने सही सुना, हम लोग अपने पीसी को अपग्रेड करने वाले हैं। उसमें नए कैबिनेट को डालेंगे एंड उसमें नए फीचर्स होंगे। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो शुरुआत करते हैं हम लोग अपने नए केस से जो होगा कूलर मास्टर का मैट्रिक्स का केस, जिसमें फुल ग्लास बैक पैनल होगा एंड फ्रंट पैनल में भी होंगे। और वी हैव 3 RGB प्री इंस्टॉल्ड फैंस। यहाँ पे सही सुना, ये ARGB फैंस होंगे जिन्हें आप फुली कंट्रोल कर सकेंगे अपने मदरबोर्ड से। और इसमें एक स्विच, डेडिकेटेड स्विच दिया हुआ है जिसे आप से कंट्रोल कर सकते हैं। एंड वी आर गेटिंग अ पावर सप्लाई श्राउड जिसमें अपने पावर सप्लाई को हाइड कर सकते हैं। और हम लोग यूज़ करने वाले 650 वाट का पावर सप्लाई। लेट्स अनबॉक्स इट एंड या तो ये पावर सप्लाई ब्राउन्स लेवल का है। द ब्रांड फ्रॉम corsair, काफ़ी ट्रस्टेड ब्रांड है जितने भी पीसी जो बिल्ड करते हैं उनके बीच में। वी आर गेटिंग अ पावर कार्ड एंड वी आर गेटिंग इंफॉर्मेशन गाइड हियर, जो कोई पढ़ता नहीं है ऑब्वियसली। एंड हियर इज आवर पावर सप्लाई। सो लेट्स इंस्टॉल दिस पावर सप्लाई। फर्स्ट ऑफ ऑल इसे पैकेट से निकालते हैं, अनवाइंड ऑल द वायर्स। ये पावर सप्लाई उल्टा लगता है, सो इट्स डिपेंड फ्रॉम केस टू केस, आप कौन सा केस चूज़ करें। मेरे केस में ये उल्टा लग रहा है। एंड मेक श्योर इसका वेंटिलेशन काफ़ी सही हो। इस वेंटिलेशन नीचे है, सो आप इसे चेक कर सकते हैं। ये आपके केस के बुकलेट में आता है किस में लगेगा। नाउ लेट्स हैव आवर हार्ड डिस्क एंड SSD इंस्टॉल। सो इसके लिए भी डेडिकेटेड स्लॉट दिए हुए हैं। सो या इसमें आप लोग 4 to 5 स्लॉट लगा सकते हैं, जो कि इनबिल्ड आता है। वे यू वांट टू पुट हार्ड डिस्क SSD जो हम डाल सकते हैं आप इसमें। मैं यहाँ पे एक हार्ड डिस्क डाल रहा हूँ जो अपना 120 GB का है, गीगाबाइट का। और स्क्रूज का डेडिकेटेड आते हैं। एंड देन वी आर गोइंग टू इंस्टॉल आवर हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क अपना 500 GB का है एंड इट्स आई थिंक फ्रॉम सीगेट। सीगेट एक काफ़ी ट्रस्टेड ब्रांड है और इसके स्क्रू आपको बॉक्स में मिल जाएंगे जो आपको कैबिनेट होता है। लेट्स इंसर्ट दीज टू। ठीक है, हार्ड डिस्क अपना एंड देन इंसर्ट SSD। सो ये अपने 2 एक्सटर्नल ड्राइव्स हो गए जो हमें यूज़ करेंगे मेरी स्टोरेज के लिए। एंड अपना जो लास्ट वन है जो कि है NVMe SSD ड्राइव, जो हम लोग अपने विंडोज़ को स्टोर करने के लिए, बेसिकली विंडोज़ को रन करने के लिए, OS को रन करने के लिए यूज़ करेंगे। दैट इज़ गोइंग टू बी डेडिकेटेड इन आवर मदरबोर्ड। सो ये WD ब्रांड का होगा अपना SSD, दैट इज़ WD Blue। NVMe 500 GB का है। इट इज़ 2400 ms का है। सो इट्स गोइंग टू बी हैव अ वेरी गुड राइट एंड रीड स्पीड। तो इसे हम लोग केयरफुली अपने मदरबोर्ड में लगाएंगे। ये एक एंगल पे लगता है, सो डोंट पुश इट टू हार्ड, नहीं तो ये ब्रेक भी हो सकता है। देखिए, इसके बाद वी आर गोइंग टू अप्लाई द हीट सिंक जो मदरबोर्ड के साथ आता है। उस हीट सिंक को वी हैव टू रिमूव द रैपर हटाने के बाद देन वी हैव टू पुट इट द स्लॉट, जो स्लॉट बनाए हुए हैं स्लॉट में डालने के बाद देन वी टू पुश इट एंड स्क्रू द हीट सिंक। वी आर गोइंग टू इंस्टॉल मदरबोर्ड फर्स्ट। आई फॉरगॉट, मदरबोर्ड इंस्टॉल करेंगे। मैंने कभी हॉरिजॉन्टल मदरबोर्ड इंस्टॉल नहीं किया, तो दिस इज़ द फर्स्ट टाइम। इसमें हॉरिजॉन्टल मदरबोर्ड इंस्टॉल करने में बहुत डिफ़िकल्टी होता है, सो व्हाट आई सजेस्ट कि आप इसे वर्टिकली इंस्टॉल किए नीचे लटा के। एंड आफ्टर दैट इसके बाद हम लोग कूलर इंस्टॉल करने वाले हैं, कैसल। इट्स अगेन फ्रॉम कूलर मास्टर। एंड इसे हम लोग इंस्टॉल करने के बाद इसमें हम लोग अपने फैंस को इंस्टॉल करेंगे। सब कुछ इसमें आता है। इट्स एन AIO कूलर, सो ये लिक्विड कूलर है। इसमें आपको कोई एक्सटर्नल लिक्विड भरना नहीं पड़ेगा। इट्स एन एंटी लीक टेक्नोलॉजी, इसमें मतलब लिक्विड ऑलरेडी फिल्ड होता है। अनबॉक्सिंग के बाद आपको फैंस मिलेंगे, 2 फैंस हैं, एक रेडिएटर मिलेगा। एंड देन वी हैव द CPU ब्लॉक जो हम लोग CPU के ऊपर लगाएंगे, कूलर ब्लॉक। एंड फॉर दैट लेट्स रिमूव द कार्टन। लेट्स चेक आउट, लेट्स इंस्टॉल द फैन फर्स्ट। फैन इंस्टॉल करते हैं, ये पहला फैन। सो फैन में भी RGB है, तो इट्स टोटली ARGB। सो आप इसे मदरबोर्ड से थिंक कर सकते हैं। तो ये काफ़ी बेटर चीज़ है एक्चुअली। और इसका एक इफेक्ट भी है, यू कैन सी द क्रॉस मार्किंग। सो वहाँ भी
RGB चलता है, दैट इज अ वेरी गुड थिंग। एंड देन वी हैव एंटेक ई स्पोर्ट्स के ARGB फैंस जो मैं इंटेक के लिए यूज़ करूँगा। लेट्स अनबॉक्स दिस गाइस। सो ये इंटेक के लिए होंगे, 2 आउटटेक के लिए, और नीचे ग्राफिक्स कार्ड में मैं 3 लगाऊंगा। सो ऑलमोस्ट आई थिंक 6 ऑफ देम आते हैं। एक आउटलेट के लिए जहाँ पे मदरबोर्ड लगा है, दे यू कैन सी ऑरस का लोगो बना होगा, वहाँ मैं लेके लगाऊंगा। ये सारे एंटी स्पोर्ट्स के हैं। सो वी हैव वारंटी, 1 ईयर वारंटी, इट्स ऑल ARGBs एंड वी ऑल्सो गेट अ ई हब जिसमें सारे फैंस के RGB एंड फैन कनेक्टर्स कनेक्टेड होंगे पावर सप्लाई के लिए एंड RGB के कनेक्शन के लिए। सो या इट्स वेरी गुड। Let me install all these. So I am using double side tape for this because नीचे के लिए कोई मुझे screw holes नहीं है. So I am going to use the double side tape to hold all these fans. इनका outflow नीचे की साइड होगा. There you can see a small hole. So इस hole से सारे air को ventilation मिलेगा. Let's install those fans one by one. और लास्ट पार्ट इज अपना गैलेक्स का 1660 graphic card, GTX version. Let's install this graphic card, pinpoint the graphic card, and yeah, you can see one wire is hanging out. मुझे ऐसे सही करना पड़ेगा। And yeah, सब कुछ सही करने के बाद, प्लग इन करने के बाद, you can see the result. ये अपना RGB का लुक है। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। If you like the video, you can comment, like, share. Thank you guys, love you, and you can see the rest of the shots. Thank you, bye.